ते आमचे मित्र सौरभ आणि आमचे गुणलेखक सन्माननीय या आदित्य यांचेसुद्धा मी हार्दिक हार्दिक आभार व्यक्त करतो आहे टेनिस क्रिकेट डॉट इन या यूट्यूब वाहिनीवरती आपण ही संपूर्ण स्पर्धा प्रत्यक्ष पाहू शकता तर ज्यांनी ज्यांनी अजूनही टेनिस क्रिकेट डॉट इन या यूट्यूब वाहिनीला सबस्क्राईब केलं नसेल तर आपण सबस्क्राईब करा लाईक करा शेअर करा आमचे सर्व कॅमेरामन ऑनलाईन स्कोरर आणि ऑपरेटर त्याचप्रमाणे सन्माननीय नंदन घरत एक हुशार व्यक्ती यांच्या संपूर्ण संघाचं यांच्या संपूर्ण टीमचं मी करतो आहे अभिनंदन त्याचप्रमाणे आमचे दोन्ही ऑफिशियल अंपायर्स प्रवीण सर आणि प्रशांत सर आपलेसुद्धा हार्दिक हार्दिक स्वागत आणि आभार चलिए दोस्तों मैदान पर चलते हैं जहां पे स्ट्राइकिंग एंड पर बल्लेबाज लट और नॉन स्ट्राइकिंग एंड पर हसनैन कुरेशी जबकि गेंदबाजी की जिम्मेदारी मनीष मोकल एम एम एक्सप्रेस बहुत ही कमाल की गेंदबाजी करने के लिए माहिर आहा, पहली गेंद आग का गोला पहली ही गेंद परफेक्ट यती मगर बल्लेबाज चौकर ने थे जयेश लट जानते थे सीधे बल्ले से ड्राइव किया उसे दो खिलाड़ियों के बीच में गैप जरूर था मगर डीप में फील्डर तैनात थे और इसी वजह से मात्र एक ही रन पर यहाँ पे संतोष करना पड़ा बल्लेबाज जयेश को साथ ही बल्लेबाज हसनैन जो कि बाएं हाथ के बल्लेबाज है बड़े स्ट्रोक खेलने के लिए जाने जाते हैं कमाल की बल्लेबाजी उन्होंने इन दो तीन सालों में की है हर मैदान पर और अपनी पहचान बनाई है और इसी वजह से सलामी बल्लेबाज के रूप में खेलने का मौका सागरी गणेश की तरफ से उन्हें मुहैया होता हुआ मैच भी बहुत ही कमाल का होगा शानदार होगा रोमांचित करने वाला होगा इसमें कोई शक नहीं हालांकि तीस गज का दायरा मौजूद है बाएं हाथ के बल्लेबाज ताओ पहली गेंद का सामना कर रहे थे हल्की सी ओवर पिच गेंद हवा में लफ किया उसे विकेट सीमा रेखा के बाहर गेंद छे रन हस्तैन ने अपने फिजिक्स के ऊपर काम किया है अपने बॉडी के ऊपर काम किया है डाइट की है बहुत ही बड़े बड़े सपने संजोए हैं और मेहनत और मशक्कत करते करते यहाँ तक आए हैं पहली गेंद पर छक्का लगाने से आप समझ सकते हो कि इस बल्लेबाज का आत्मविश्वास कहाँ पर है आसमान की बुलंदी पर उनका आत्मविश्वास मनीष मोकल जैसे बल्लेबाज गेंदबाज के ऊपर हल्ला बोल करना आसान नहीं है फुल टॉस बहुत ही देखने को मिला मगर इस मतबा फील्डर को ढूंढ लिया है की दिशा में। वहाँ पे थे। बढ़िया और इसी रन लेने की कोई गुंजाइश नहीं सात रन स्कोर कार्ड पर आप देख रहे हैं सागरी गणेश बनाम फ्रेंड्स ग्रुप हसीवरे इन दोनों टीमों के बीच कड़ा संघर्ष कड़ा मुकाबला हालांकि टॉस जीता था हसीवरे टीम ने और यहाँ पे फील्डिंग करने का फैसला किया इस मरतबा हवा में गेंद झूलती हुई मगर कैच ड्रॉप ओहो पुरजोर कोशिश की हालांकि एफर्ट के लिए उन्हें पूरे के पुरस पूरे मार्क्स मिलेंगे मगर उल्टे भाग कर चले जाना उस गेंद को देखना जज करना इतना आसान नहीं होता है अपने बॉडी को बैलेंस करना उसी के साथ साथ मगर पिंडिया ने तकरीबन नाइन्टी नाइन परसेंट सब कुछ किया था उनके हाथों से गेंद गई और मिला है जीवन दान को। अपने साथी बल्लेबाज जयश लट से बात करते हुए एक जीवन दान मिला है उसका फायदा उठाएंगे इसमें कोई शक नहीं है मगर अब इसका नुकसान कितना उठाना पड़ेगा फ्रेंड्स ग्रुप हूरे को यह देखना पड़ेगा जी हाँ फिर से एक बार अपना बल्ला चलाया हो, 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 हो। प्योर क्रिकेटिंग स्ट्रोक गोली की रफ्तार से दन आती हुई गेंद चार रन डाउन द दा ग्राउंड खेला था क्या कमाल का यह स्ट्रोक था हालांकि नई गेंद फर वाली गेंद उसे इस तरह से कारपेट के सहारे वहां पे फील्डर हालांकि मौजूद थे उनको चकाती हुई गेंद निकल गई जी हाँ इस मतब बहुत ही बढ़िया गेंद थी बिल्कुल समझ नहीं पाए थे हसनैन अक्रॉस द लाइन खेलने का प्रयास था मगर गेंद टप्पा खाने के बाद थोड़ी सी नीची रही शायद गेंद और बल्ले की मुलाकात हुई और विकेट कीपर को चकाने के बाद बिहाइंड द विकेट वो गेंद जब तक फील्ड होती तब तक दोनों भी बल्लेबाजों ने एक रन चुरा लिया देखते देखते पहले ओवर की समाप्ति मनीष मोकल ने पहले ओवर में खर्च किए हैं चौदह रन हालांकि विकेट हासिल नहीं कर पाए तीस गज का दायरा मौजूद था हसनैन जैसे बल्लेबाज उनके सामने थे और इसी वजह से अपेक्षा की जा रही थी कि इतने रन तो आएंगे मगर मोनिश मोकल भी बहुत ही बढ़िया गेंदबाज है आज इस ओवर में एक छक्का और एक चौका में देखने को मिला बहुत ही बढ़िया शुरुआत की है सागरी गणेश स्थल ने सागरी गणेश थल भी एक नामचीन टीम है इसमें कोई शक नहीं है इस, इन खिलाड़ियों ने भी बहुत मेहनत की है यहां तक पहुंचने के लिए मशक्कत की है द बाइक मैन जयश लेट नॉन स्ट्राइकिंग एंड पर अलीबाग तहसील में जिन्होंने मैन ऑफ द सीरीज की बाइक जीती है उसमें से ये एक खिलाड़ी हमारे सामने जो कि नॉन स्ट्राइकिंग एंड पर है दूसरे खिलाड़ी है फील्डिंग करने वाली टीम में लॉन्ग ऑन की दिशा में पिंटिया पाटिल शुरू विक उसी के साथ निखिल पाटिल अक्षय पाटिल ओवर पिच गेंद उसे खेला है मगर वहां पे फिर से एक बार गोली की रफ्तार से गेंद फील्डर की तरफ आ रही थी टैप करने का प्रयास मगर इतना जबरदस्त स्पीड था उस गेंद में उसे रोकने में नाकाम रहे गेंद सीमा रेखा के बाहर छह रन हसनैन के बल्ले से आता हुआ यह दूसरा छक्का फुलटॉस गेंद उसे मोड़ दिया है लेग की जानी डीप बैकवर्ड स्क्वायरलेग सीमारेखा के बाहर गेंद बिल्कुल नहीं रुकेगी जाएंगी बाहर और एक मिलेगा बड़ा शॉट गज का दायरा यहाँ पे अभी भी मौजूद तीस गज के दायरे के बाहर हम देख सकते हैं एक वाइडिश लॉन्ग ऑफ जी हाँ अजमतब फिर से एक बार लॉफ किया है मिड ऑफ के ऊपर से लॉन्ग ऑफ खाली था वन बाउंस गेंद सीमा रेखा के बाहर फरार मिलेंगे फिर से एक बार चार आहा ये देखिए अपने आप से नाराज गैर जिम्मेदाराना गलत शॉट यहाँ पे खेलने की कोशिश हालांकि फुलर लेन थी स्वैप करने की कोशिश कर रहे थे खंभा उखाड़ दिया है फर्स्ट विकेट डाउन सागरी गणेश थर्ड का ये पहला बल्लेबाज मैदान से बाहर मात्र पांच रनों का योगदान दिया कुल मिला के रनों की संख्या है उनतीस रन उनतीस पर यह पहला विकेट लगता हुआ अभी भी इस ओवर की अंतिम एक गेंद आना बाकी दोस्तों आप बहुत ज़्यादा वक्त यहाँ पे खर्च कर रहे हो बार बार मुझे मैसेज यहाँ पे आता हुआ कि अगर पहले चार ओवर आपने 20 मिनट में कंप्लीट नहीं किए तो आपको पैनलाइज किया जा सकता है सो मेरी रिक्वेस्ट है इस बीच रत्नागर अंतिम एक गेंद अंतिम एक गेंद लेके आए है राइट आर्म ओवर द विकेट जी हाँ ओवर पिच गेंद फिर से एक बार ऑन द राइज उसे खेला है मगर दो खिलाड़ियों के बीच में गैप था उस गैप को ढूंढा है बल्लेबाज ने पहली गेंद पर चौके से यहां पे स्वागत किया है देखते देखते यहां पे दूसरा ओवर समाप्त हो चुका है चुकी है नए बल्लेबाज यश ने अपना अकाउंट ओपन किया है इस चौके की सहायता से पहले ओवर में आए थे 14 दूसरे ओवर में आए 19 तीसरे ओवर के लिए नए गेंदबाज आए हैं पिंटिया पाटिल एक्सपीरियंस खिलाड़ी एक लंबा सफर टेनिस क्रिकेट हो या लेदर क्रिकेट में इस खिलाड़ी ने काफी प्रभावित किया है और अपनी पहचान बनाई है अपने गांव का नाम रोशन किया है क्रिकेट की दुनिया में जिनका इज्जत से नाम लिया जाता है वो पिंटिया पाटिल गेंदबाजी के मार्ग पर सामने होंगे युवा खिलाड़ी नौजवान खिलाड़ी उभरते हुए खिलाड़ी हसनैन कुरैशी टॉस और कहा छोड़ने वाले थे हसनैन हसनैन ने ताकत के साथ किया है प्रहार गेंद मिडविकेट सीमा रेखा के बाहर विक्टो के पीछे प्रसाद पाटिल अपने साथी खिलाड़ियों को कुछ निर्देश देते दे हुए बॉन जो कि शॉर्ट कवर में जी हां दूसरी गेंद पिंटिया की हसनैन के लिए फिर से एक बार ओवर पिच गेंद थी उसे उड़ाना चाहते थे मगर गेंद आसमान की बुलंदी पर क्या यहां पे पकड़ी जाएगी जी नहीं फिर से एक बार यहां पे कैच ड्रॉप हुआ है हालांकि ये कैच बहुत ही टफ था क्योंकि डीप मिड विकेट के फील्डर बहुत ही दूर खड़े थे गेंद बहुत देर तक हवा में थी हालांकि बहुत ऊंची गई थी और जब नीचे आती है गेंद तो वह हवा में स्विंग होती है और उसी वजह से उसे जज करना इतना आसान नहीं होता पुरजोर कोशिश की उसके लिए ज़रूर उनकी तारीफ तो बनती है इन दो रनों के साथ रनों की संख्या हो चुकी है फोर्टी वन इकतालीस रन स्कोर कार्ड पर लग चुके हैं हसनैन के बल्ले से तीन छक्के और दो चौके हमें देखने को मिले हैं जी हाँ फिर से एक बार जड़ में डाल दिया था उसे खोद कर खेला है लॉन्ग ऑफ में बहुत ही बढ़िया फील्डिंग रत्नाकर कर वहां पर मौजूद और इसी वजह से मात्र एक ही रन यहाँ पे हसनैन को प्राप्त होता हुआ धीरे धीरे रनों की संख्या आगे सरक रही है हसनैन खेल रहे हैं तैतीस रन बनाकर नॉन स्ट्राइकिंग एंड पर जबकि टीम का स्कोर इकतालीस रन एक विकेट के नुकसान पर तीसरा ओवर प्रगति पर पांच ओवर का यह मुकाबला आप देख रहे हैं फ्रेंड्स ग्रुप हाशिवरे बनाम सागरी गणेश हालांकि इस प्रतियोगिता का यह अंतिम दिन अंतिम दिन का ये दोनों भी टीमों का पहला मैच फर्स्ट राउंड जी हां थोड़ी सी फील्डिंग में तब्दीली करते हुए क्योंकि राइट हैंडेड बल्लेबाज और बाएं हाथ के बल्लेबाज जब आपके सामने होते हैं तो थोड़ा सा दर्द होता है जी हां ओवर पिच गेंद उसे लॉफ किया है कवर के ऊपर से डीप कवर में फील्डर तैनात है एक रन तो आसानी के साथ मिलेगा दूसरे रन के लिए कोई कोशिश नहीं है हस्नेन को स्ट्राइकिंग एंड पर लाकर खड़ा करना चाहते हैं देखिए है, नॉन स्ट्राइकिंग एंड के बल्लेबाज की यह भूमिका बहुत ही अहम होती है जो जो भी बल्लेबाज यह समझता है वह अच्छा क्रिकेट खेलता है क्योंकि इन बल्लेबाज और तगड़े बल्लेबाज बड़े शॉट खेलने के लिए जाने जाते हैं उस बल्लेबाज को आपको बार-बार स्ट्राइक बार देना आपका कर्तव्य बनता है जी हां इस वदाबा थोड़ी सी गुड लेंथ बॉल पर डप्पा खाने के बाद गेंद नीची रही थी उसे घूमकर खेलना चाहते थे अपने आप को चक्कर काटा था उन्होंने मगर गेंद और बल्ले की कोई मुलाकात नहीं लेग बाई के रूप में के रूप में अतिरिक्त रन यहां पे आता हुआ इस एक रन के साथ रनों की संख्या 43 रन एक विकेट के नुकसान पर हालांकि पहली गेंद पर छक्का के बाद बहुत ही अच्छा कम किया है पिंटिया ने जी हां इसमें मतलब तो ये देखिए परफेक्ट ही और कर दो टांगों के बीच बल्लेबाज के पास कोई जवाब नहीं था मात्र उस गेंद को खेलने की कोशिश तो की मगर गेंद वहीं पे लुढ़कती हुई नजर आई अंतिम गेंद बिंदी करते हुए इस ओवर को अच्छी तरीके से फिनिश किया है पिंटिया ने कुल मिला के रनों की संख्या 43 रन पहले ओवर में आए थे 14 रन दूसरे ओवर में आए थे 19 रन और अब तीसरे ओवर में जी हाँ 44 44 रन स्कोर कार्ड पर लग चुके हैं अंतिम ओवर अर्थात पिंटिया के इस ओवर में ग्यारह रन आ चुके हैं तकरीबन पंद्रह रन के साथ औसत से यहाँ पे रन बंद रहे हैं चौथा ओवर लेके आए हैं बॉन्ड प्रणय उनका नाम है मगर उनकी बहुत ही खूबसूरत एक्शन बहुत ही शानदार रिदम और उसी के साथ गेंदबाजी करने का अंदाज और इसी वजह से बॉन्ड नाम से ही सुपर जीत रायगढ़ पुलिस में कार्यरत बॉन्ड जी हां टॉस करने की गलती बॉन्ड ने भी की है हसन ने, ने उड़ा दिया ऑन सीमा रेखा के बाहर छे रन आज बेस्ट अटैक के सामने इतनी शानदार बल्लेबाजी की है के बल्लेबाजों ने स्पेशली हसनैन ने, ने तारीफ तो बनती है जी हाँ इस पर प्रयास किया था उस गेंद को कारपेट के सहारे खेल दिया है मिड विकेट में फील्डर तैनात मनीष के रूप में बहुत ही बढ़िया फील्डिंग और इसी वजह से एक ही रन यहाँ पे मिलेगा हसनैन पहुंचे 40 पर टीम का स्कोर जा पहुंचा है इक्यावन रन 51 वन वन विकेट जयश लट के रूप में एकमात्र बल्लेबाज मैदान से बाहर जा चुके हैं यश वन डाउन बल्लेबाज स्ट्राइकिंग एंड पर जी हां इस मतलब लाइन शॉट कहीं पे निगाह है कहीं पे निशाना क्या ट्राय यहां पे ड्रॉप हुआ है जी हाँ गेंद टप्पा खाने के बाद थोड़ी सी कट होकर बाहर की तरफ निकल रही थी लाइन कोशिश की, की। का बाहरी बीरा लिया मगर विकेट कीपर ऐसे कैच कभी छोड़ते नहीं है मगर कभी कभी भूल हो जाती है mm -hmm. फुल टॉस गेंद और उसे स्वैप किया है बैकवर्ड स्क्वायर फील्डर मौजूद नहीं है पिंटा बिल्कुल पहुंच नहीं पाएंगे गेंद आती हुई फिर से एक बार चार रन के लिए मालिका के बाहर बड़े मियाँ तो बड़े मियाँ छोटे मियाँ भी सुबह अल्लाह और एक छक्का यह पहला छक्का इसमें दबा फिर से एक बार उसी तरह खेलने की कोशिश कर रहे थे मगर चकमा दिया बॉन्ड ने गेंद ने बल्ले का बाहरी सीरा लिया शॉट तो दोस्तों यहाँ पे चार ओवर की समाप्ति हो चुकी है रनों की संख्या इकसठ रन पहले ओवर में आए थे चौदह दूसरे ओवर में आए थे उन्नीस तीसरे ओवर में आए थे ग्यारह और चौथे ओवर में आए थे सत्रह आप देख रहे हैं राजा शिव छत्रपति क्रीड़ा मंडल की तरफ से एक बहुत ही शानदार यह टूर्नामेंट भव्य दिव्य टूर्नामेंट जिसका ये आज का अंतिम दिन आज एक से बढ़िया एक अलीबाग तहसील के टीमों ने आज यहाँ पे शिरकत की है मैच जारी है फ्रेंड्स ग्रुप हशीवराबा बनाम सागरी गणेश एक बार यहाँ लोहरफुल टॉस गेंद थी बहुत ही खूबसूरती के साथ उसे तो किया है वहां पे थोड़ी सी मिस फील्डिंग वहां के फील्डर फंबल हुए उसका फायदा मिला हंसने पर अकझकते ही दूसरे रन के लिए दौड़ लगाई है और आसानी के साथ दूसरा रन मुकम्मल भी कर लिया और हसनैन अब पहुंचे हैं पर है। हसनैन का यहां पे आधा शतक होगा बेसब्री से इंतजार तो यहां पे हो रहा है इस दबा खेल दिया है लॉन्गले की दिशा में गेंद फिर से एक बार सीमा रेखा के बाहर फरार मिलेंगे रन यहां पे चार पेडवी ने इसी टूर्नामेंट में इसी मैदान पर आधा शतक अपने नाम लगाया है ये लीजिए ये हो गया है, ओहो बधाई हो लाजवाब ये स्ट्रोक हसनैन के बल्ले से आता हुआ यह छक्का और अपने अंदाज में अपने स्टाइल में आधा शतक कंप्लीट किया है अभिनंदन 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 २३ रन ऑन स्कोर कार्ड हस्तैन पहुंचे बावन रन बनाकर नॉन स्ट्राइक नौ स्ट्राइकिंग एंड पर नॉट आउट खेलते हुए फिर से एक बार उड़ा दिया है इस इसमें स्क्वायर लेख को चुना है दूर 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 बहुत दूर, दूर रन जी हाँ फिर से एक बार खड़े खड़े खेल दिया है हाई बैकलिप के साथ लाजवाब बॉटम हैंड का इस्तेमाल किया है ऊंची गई है दूर गई है लंबी गई है और एक छक्का